हेलो दोस्तों, नमस्कार। मौसम चलावास में आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि अगले 24 घंटों के दौरान कैसा रहेगा राजस्थान का मौसम, लेकिन विशेषकर आज रात को जो है कैसा रहेगा राजस्थान का मौसम, इसकी जानकारी देंगे। तो अभी जो 6 बजे का अनुमान है, अभी शाम 6 बजे 22 अगस्त का, उस हिसाब से देखा जाए तो जो चक्रवाती हवा का क्षेत्र है वह एक जो जैसलमेर के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र वहाँ पर बना हुआ है, और एक जो है कच्छ रीजन पर बना हुआ है, और एक निम्न दबाव का क्षेत्र जो है जो पश्चिम दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र हैं उदयपुर जिले के, और कुछ जो है माउंट आबू रोड के आसपास के क्षेत्र वहाँ पर बना हुआ है। और एक जो है देखा जाए तो जो डिप्रेशन है वह अभी राजस्थान के कोटा संभाग की ओर बढ़ रहा है, जिस पर हमारी नज़र बनी हुई है मुख्य, क्योंकि ये मुख्य ऐसा सिस्टम होगा जो राजस्थान के मध्य भागों से होकर गुजरेगा और बाढ़ग्रस्त जो है जोधपुर संभाग सहित उदयपुर, कोटा, अजमेर संभाग के क्षेत्रों को जो है आने वाले 3 से 4 दिनों के दौरान करेगा। निम्न दबाव जो है आगे बढ़ते हुए जालोर के क्षेत्र हैं, बाड़मेर के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों से होते हुए आगे बढ़ेगा। ट्रफ हैं वह भी जो है कच्छ रीजन से होते हुए जालोर, सिरोही, आबू रोड, उदयपुर के आसपास से होकर डिप्रेशन के क्षेत्र से होकर बंगाल की खाड़ी तक जा रही हैं। भारत के मैप पर आप देख सकते हैं जो सिस्टम बना हुआ है, डिप्रेशन, लो प्रेशर, और दोनों से होकर जो है जो ट्रफ गुजर रही है, और बंगाल की खाड़ी में एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बन चुका है, एक कच्छ रीजन पर बना हुआ है, और एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र जो है जैसलमेर के पश्चिमी दक्षिण पश्चिमी क्षेत्रों के आसपास बना हुआ है, और जो एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र जो अजमेर से होते हुए निम्न दबाव कमज़ोर होकर चक्रवाती हवा का क्षेत्र बनकर गया था, वह भी मुल्तान के आसपास है। जल्द ही जब अजमेर संभाग के क्षेत्रों के आसपास पहुँचेगा डिप्रेशन, यानी नागौर के आसपास या जो टोंक वाले क्षेत्र वहाँ पर, उस समय जो है चक्रवाती हवा का क्षेत्र जो राजस्थान के बीकानेर के दक्षिणी क्षेत्र हैं, दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र, वहाँ से होते हुए डिप्रेशन में आ जाएगा, और जो लो प्रेशर है और उस समय जो है असर शुरू होगा और तेज़ी से जोधपुर जिले सहित जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, पाली, सिरोही के क्षेत्रों में, उदयपुर, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, और जो डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और अजमेर के आसपास के क्षेत्र हैं, टोंक है, इन सभी क्षेत्रों में जो है बारिश की गतिविधियाँ शुरू होगी अगले 24 से 36 घंटों के दौरान। और कुछ जो हैं जैसे कि पाली के क्षेत्र हैं, जहाँ पर जो मारवाड़ जंक्शन के आसपास के कुछ क्षेत्र ऐसे भी हैं जहाँ पर बारिश की गतिविधियाँ बहुत कम देखने को मिली थी, जैसे कि राणावास के आसपास के क्षेत्र हैं, देवली हैं, जो सिरियारी के आसपास के क्षेत्रों से लगाकर मलसा बावड़ी, राम सिंह गोड़ा और आसपास के क्षेत्र हैं, चौकड़िया, जोजावर, जो जैसे कि सीचाना के आसपास के क्षेत्र हैं, मारवाड़ जंक्शन सहित कुल मिलाकर देखा जाए तो जो पहाड़ी क्षेत्र हैं गोरम घाट के आसपास से लगाकर वहाँ पर जो है कई दिनों से हल्की मध्यम ही बारिश हो रही है या छुटपुट हो रही है। तो उनके लिए खुशी की खबर है कि अभी जो 6:30 बजे का हमारा अनुमान है, ये अनुमान कह रहा है कि आज रात 7 बजे के आसपास से लगाकर कभी भी जो है पहाड़ी क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियाँ शुरू होगी, क्योंकि अब जो वो फ्लो है निम्न दबाव का पाली के क्षेत्रों से होकर गुजरेगा सीधा, जहां पर मारवाड़ जंक्शन के आसपास के क्षेत्र हैं, भीलवाड़ा, कोटा, राजसमंद, उदयपुर के उत्तरी क्षेत्र हैं, चित्तौड़गढ़ हैं, देवगढ़ हैं, ब्यावर, पाली शहर से लगाकर रानी, फालना, सुमेरपुर, बाली, सायरा, गोगुंदा, नाड़ा, इन सभी क्षेत्रों में जो है मूसलाधार बारिश का दौर जो है आज रात के समय में शुरू होने की संभावना है। अब जाकर जो है एक बड़े दायरे में पहला फ्लो जो है इतने दिनों के इंतजार के बाद, जो लाल कलर का घेरा देख रहे हैं आप, इसमें जो है पहला फ्लो निम्न दबाव का बन रहा है, जो कि उदयपुर के आसपास है। तो अब जो है अरवली के क्षेत्र में अच्छी बारिश की गतिविधियाँ जो हैं आज रात के समय में शुरू होने वाली हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये बारिश की गतिविधियाँ हो सकता है लगातार रात भर जो है रुक रुक कर चले, बीच में कभी मौसम शुष्क भी होगा, कल बारिश की गतिविधियाँ रहेगी, धूप भी निकलेगी, लेकिन जैसे जैसे कल दोपहर के बाद में समय बीतता जाएगा, शाम का समय होगा, वैसे वैसे बारिश लगातार बढ़ती जाएगी, और लगातार जो है बिना रुके बारिश की गतिविधियाँ जो हैं बढ़ती जाएगी। जो अभी जो बारिश होने वाली है वह नीले कलर में आप देख सकते हैं, जो अभी 6:30 बजे का अनुमान है। इस हिसाब से देखा जाती है बारिश की गतिविधियाँ कभी भी इन क्षेत्रों में चेलावास, मारवाड़ जंक्शन सहित सिरियारी से लगाकर टोटगढ़ से होते हुए भीम और आसीन से लगाकर सिरियारी, राणावास, और जो अहुआ देवली के क्षेत्र हैं, भगवानपुरा, बिठोड़ा कला से होते हुए देखा जाए तो मारवाड़ जंक्शन, और जो खैरवाद, धामली के क्षेत्र हैं, खिवाड़ा सहित आसपास के बड़े दायरे में जो है बारिश की गतिविधियाँ रहेगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो पाली जिले में जो है उत्तरी क्षेत्रों में रानी, फालना, सुमेरपुर सहित जो है मूसलाधार बारिश का दौर जो है आज के समय में देखने को मिलने की संभावना है। फिलहाल शुरुआत करते हैं दक्षिण पश्चिमी राजस्थान से। यहाँ पर देखा जाए तो पाली, जालोर, सिरोही के क्षेत्रों की बात करें तो देखा जाए तो जालोर सहित सिरोही में जो है रात के समय में बारिश की गतिविधियाँ मध्यम से तेज, कहीं कहीं मूसलाधार और एकाधिक स्थानों पर भारी बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। अगले 24 घंटों के दौरान बारिश की गतिविधियाँ बढ़ती हुई देखी जाएगी।
और अगले 24 घंटों की जानकारी जो है सुबह के वीडियो में फिर से दी जाएगी। कुल मिलाकर देखा जाए जसवंतपुरा रानीवाड़ा से लगाकर आहोर तगतगढ़ के क्षेत्र हैं, जो जालोर के क्षेत्र हैं, भिनमाड़, सायला, बागोड़ा से होते हुए इन सभी क्षेत्रों में जो है बाकासर सहित जो है बारिश की गतिविधि रात के समय में कहीं कहीं मध्यम तेज, कहीं मूसलाधार, गडर रोड के आसपास से लगाकर बाड़मेर, चौहटन, धोरीमना, आलमसर होते हुए जब बालोतरा के आसपास के क्षेत्र यहाँ पर भी जो है कहीं कहीं क्षेत्र में बारिश होने की संभावना, कहीं मूसलाधार हो सकती है, कहीं जो है मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क भी रहने की संभावना है। इधर पाली में देखें तो जो रायपुर जैतारण के क्षेत्र है वहाँ पर भी बारिश की गतिविधियाँ अभी 7 बजे या 8 बजे के बीच में कभी भी जो है मूसलाधार दौर इन क्षेत्रों में शुरू हो सकता है। बिना मेघ गर्जन का होगा क्योंकि ये निचले स्तर के बादल हैं, तो बिना बिजली, बिना मेघ गर्जन के साथ अचानक जो है बारिश की गतिविधियाँ शुरू होने की संभावना जो है बनी हुई है। बड़ा फ्लो जो है कम से कम 5-7 दिनों बाद एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव गतिविधियाँ जो हैं रायपुर, जैतारण, सोजत, मारवाड़ जंक्शन के गांव, मारवाड़ जंक्शन पूरी तहसील पाली और जो रानी फालना, देसुरी, सुमेरपुर, जो सादड़ी के क्षेत्र हैं और आसपास के और भी छोटे बड़े जो कस्बे हैं वहाँ पर कुल मिलाकर देखा जाए तो पाली में जो पूर्वी क्षेत्र है अरावली रेंज के वहाँ से उत्तर से लगाकर दक्षिण तक जो है रात के समय में मूसलाधार बारिश होने की संभावना जो है बनी हुई है। अगले 1-2 घंटों के दौरान कभी भी जो है ये फ्लो यहाँ पर शुरू हो सकता है। तो ये एक बड़ी खबर है यहाँ के लिए। काफ़ी दिनों से यहाँ के किसान इंतजार कर रहे थे कि बारिश सिस्टम आया तो बारिश क्यों नहीं हो रही, तो अब जो है इनके लिए ये गतिविधियाँ हैं कि 101% बारिश की गतिविधियाँ कभी भी यहाँ पर शुरू हो सकती हैं। और इसके अलावा जोधपुर के क्षेत्र में देखा जाए तो दक्षिण पूर्व जोधपुर से जो है जो रोहित के आसपास के क्षेत्र वहाँ से लगाकर लूणी और जो बिलाड़ा के क्षेत्र हैं, जोधपुर हैं और पिपाड़ के क्षेत्र हैं, भोपालगढ़ वगैरह, यहाँ पर कहीं कहीं छितराई बारिश, पूर्वी जोधपुर जो पाली से सटा हुआ है वहाँ पर कहीं कहीं हल्की मध्यम तेज़ बारिश देखने को मिल सकती है। कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर जो है यहाँ पर रात के समय में देखने को मिल सकता है। इसके बाद बात करते हैं राजस्थान के दक्षिण पूर्वी जिलों की। यहाँ पर देखा जाए तो भीलवाड़ा, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ सभी क्षेत्रों में जो है आज रात के समय में बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी अच्छी होने की संभावना है, जिसमें खास करके भीलवाड़ा, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के क्षेत्रों में जो है रात के समय में मूसलाधार बारिश का दौर जो है देखने को मिल सकता है। हालांकि जो बूंदी के जो दक्षिणी क्षेत्र हैं वहाँ से लगाकर बारिश की गतिविधियाँ रहेगी, लेकिन रात के समय में ये गतिविधियाँ जल्द ही कम हो सकती हैं। ये जो है केवल अभी के लिए है, यानी 6:30 बजे से लगाकर लगभग 9-10 बजे के बीच में बारिश की गतिविधियाँ यहाँ पर अच्छी हो सकती हैं। उसके बाद में जो है एक बार यहाँ पर कमी आने की संभावना रहेगी। जाजपुर के आसपास के क्षेत्रों से लगाकर देखा जाए तो बारिश की गतिविधियाँ जो हैं फिलहाल 7 बजे के हिसाब से हल्की मध्यम पूर्वी हवाओं के साथ होने की संभावना रहेगी, जबकि जो कोटा के क्षेत्र हैं, भीलवाड़ा के क्षेत्र हैं वहाँ पर दक्षिण पश्चिम से बारिश की गतिविधियाँ चित्तौड़गढ़ से होने की संभावना है, जिसमें जो अबरूड के क्षेत्र हैं वहाँ से होते हुए जो खेत ब्रह्मा का क्षेत्र है वहाँ से जालोर और भिनमाल, बालोतरा तक के क्षेत्रों में जो है बारिश की गतिविधियाँ मूसलाधार होने की संभावना है रात के समय में बनी हुई है। इसके बाद बात करते हैं राजस्थान के उत्तर पूर्वी क्षेत्रों। यहाँ पर देखा जाए झुंझुनू, सीकर, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, जयपुर, अलवर सभी क्षेत्रों में देखा जाए तो बारिश की गतिविधियाँ केवल जो है अजमेर के आसपास, टोंक और सवाई माधोपुर के क्षेत्रों में, कुछ जो हैं जो जयपुर के दक्षिणी क्षेत्र हैं और इसके अलावा सवाई माधोपुर के आसपास के क्षेत्र है वहाँ पर हल्की मध्यम क्षेत्रीय बारिश उत्तरी और उत्तर पूर्वी हवाओं के साथ देखने को मिल सकती है। बाकी रात के समय में देखा जाए तो बारिश की गतिविधियाँ जो है यहाँ पर कोई विशेष रहने की संभावना नहीं रहेगी। बादलों की आवाजाही जो है दक्षिण पूर्व से और कभी कभी जो है पूर्वी दिशा से जो है आवाजाही बनी रहेगी, लेकिन अगले 24 घंटों के दौरान बारिश की गतिविधियाँ कुछ इजाफा जो है हल्की बारिश के रूप में दक्षिणी और दक्षिण पूर्वी हवाओं के साथ देखने को मिल सकती हैं अलवर तक के क्षेत्रों में। इसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिमी राजस्थान की। यहाँ पर देखा जाए तो गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, नागौर, बीकानेर के क्षेत्रों में देखा जाए तो बारिश की गतिविधियाँ यहाँ पर बहुत ही कम रहेगी। पूर्वी हवाएं चलेगी, हवाएं जो हैं अब धीरे धीरे बढ़ने की संभावना है। कहीं पर भी कोई विशेष बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावना नहीं है। हालांकि जो सिरसा के आसपास के क्षेत्र है वहाँ पर कहीं कहीं बौछारें गिर सकती हैं और जो गंगानगर के क्षेत्र हैं, हनुमानगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं वहाँ पर रात के समय में कहीं कहीं एक दो स्थानों पर बौछारें गिर सकती। बाकी पूर्वी हवाओं के साथ बारिश का मौसम बिल्कुल जो है शुष्क रहेगा। यहाँ पर कहीं पर भी बारिश की गतिविधियाँ नहीं रहेगी, बादलों की आवाजाही बनी रहेगी, तेज हवाएं चलेगी और नागौर तक जो है बारिश की गतिविधियाँ बिल्कुल नहीं होने की संभावना है रात के समय में। तो आगे आने वाले समय की जानकारी जो है आपको लगातार देते रहेंगे। तो अभी की जानकारी के लिए इतना ही, आगे की जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।